أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين والمخاطب بطه وياسين صاحب الدين الظاهر والزمان الباهر واللسان الذاكر والقلب الشاكر واللبائي الخابر والأمهات التواهر والنبي الممجد والرسول المشدد سميا في السماء أحمد وفي الأرض أبي القاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألم والدافئ الوباء والبلاء والقحط والمرض والألم واسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم وجسمه مقدس مطهر منور في البيت والحرم شمس الزهاء بدر الدجى صدر العلا كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم صاحب الجود والكرم والله عاصمه والجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه والقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد النبيين شفيع المذنبين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين سراج السالكين شمس العارفين نبي الحرمين إمام القبلتين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بغصبان والنجم والشجر يسجدان صلوات پڑھیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم برادران ایمانی ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر اشتیاق حسین ابن خدا بخش تمیزن بیگم بنت ابن حسن محمد الیاس ابن اشتیاق حسین محمد اشفاق ابن اشتیاق حسین عباس رضا ابن اشتیاق حسین کی روح کو اسال فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم
برادران ایمانی، امسال ہم نے آپ سے کلام کے لیے عروس القرآن یعنی سورہ رحمان کی ابتدا کی آیتوں کا انتخاب کیا ہے، اور اسی کی تفسیر مقصود ہے، اور آپ کی حسن سماعت کا میں قائل ہوں۔ سال گزشتہ سورہ زلزال کی تفسیر جب آپ کے سامنے کی جا رہی تھی تو سخت ترین موضوع پر بڑے دل جمعی کے ساتھ آپ نے ہمارا ساتھ دیا تھا۔ ضرورت مجلس کے تحت یا کل کی تاریخ کو مد نظر رکھتے ہوئے جو آخر میں جو گفتگو ہونی چاہیے تھی اس گفتگو کو کل میں پہلے لے کر آیا، اس کے لیے مجھے کافی ذہنی جنگ لڑنی پڑی، اس لیے کہ سید سجاد کا تذکرہ مقصود تھا، اور جب کوئی کلام سلسلے سے ہوتا ہے تو اس کو سلسلے ہی سے رہنا چاہیے، لہٰذا اب مناسب نہیں تھا کہ سید سجاد کا تذکرہ کرنے کے لیے پھر کسی اور کسی سورہ کی آیت کا انتخاب کرتا، لہٰذا میں نے سورہ رحمان کی وہ اس سلسلے کلام کی آخری آیت والنجم والشجر یسجدان، کہ چاہے وہ چھوٹے درخت ہوں یا بڑے درخت ہوں سب کے سب اسی کے آگے سجدہ گزار ہیں، چاہے کربلا کا چھوٹا پودا جناب علی اصغر ہوں یا کربلا کے بڑے جناب علی اکبر ہوں، سب کا مطمع نظر اور سجدے کی منزل وہی رب ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے۔ لیکن اب پھر سے ہم شروع سے آ چکے ہیں بات کو، الرحمن علم القرآن خلق الانسان، پہلا لفظ رحمان ہے، دوسرا لفظ علمہ ہے، تیسرا لفظ قرآن ہے، چوتھا لفظ خلق ہے، پانچواں لفظ انسان ہے۔ تو دیکھیے انشاءاللہ کہاں تک ہم لوگ جاتے ہیں یہ تو وقت اور حالات فیصلہ کرے گا۔ میں پہلے بھی کہتا رہا ہوں کہ میں منبر سے خطابت نہیں کرتا، میری پہچان خطیب کے عنوان سے نہیں ہے، میری پہچان قرآن کی تفسیر کرنے کے عنوان سے ہے کہ میں قرآن کی آیتوں کی تفسیر کیا کرتا ہوں، چونکہ جو خطیب ہوتے ہیں وہ درمیان درمیان سے ضرورت کے تحت آدھی آیت کہیں پوری آیت اٹھا لیتے ہیں، تو اس سے بچوں کے ذہن میں یہ بات نہیں بیٹھ پاتی ہے کہ اس آیت کا سیاق کیا ہے اور اس آیت کا سباق کیا ہے، تو ضروری ہے کہ بچوں کو قرآن سے بھی جوڑا جائے اور اس طرح جوڑا جائے کہ اس کی تفسیر بھی بچوں کے ذہن میں اتر جائے، تاکہ کوئی جب ان سے پوچھے تو اسے وہ اچھا اور کامل جواب دے، مکمل جواب دے، اس لیے کہ ہمارے پاس اللہ کے رسول نے دو ہی اساسے چھوڑے ہیں، ایک کو قرآن کہا جاتا ہے اور ایک کو اہل بیت کہا جاتا ہے، دونوں کو سمجھیے تو ابتدا سے سمجھیے اور انتہا تک سمجھیے، بیچ سے سمجھیے گا تو نہ اہل بیت سمجھ میں آئیں گے اور نہ قرآن سمجھ میں آئے گا۔ صلوات پڑھیے محمد و آل محمد۔ تو یہ سورہ رحمان ہے، اس میں کل 78 آیت ہے، اس سورہ کا نمبر 55 ہے، اور اس سورہ میں 352 الفاظ ہیں، اور اس سورہ میں 1648 حروف ہیں، حرفوں کی تعداد 1648، الفاظ کی تعداد 352، اور آیتوں کی تعداد 280 ہے، 78۔ اور اس سورہ کا ایک نام ہے عروس القرآن، یعنی قرآن کی دلہن، عروس القرآن یعنی قرآن کی دلہن۔
और इस सूर्य का पहला लफ्ज है अर्रहमान, अल्लाह के 99 से ज्यादा सिफाती नाम हैं। नाम तो अल्लाह का एक ही है और वो अल्लाह अल्लाह। अब बाकी जो भी हैं सिफाती नाम हैं। सिफाती नाम का मतलब कि अल्लाह इसमें ज़ात है, और सिफाती का मतलब ये हुआ कि जो उसके सिफत वाला लकब खिताब। मसलन तस्लीम रज़ा हूँ, हमने मौलवियत के पढ़ाई किया तो मौलाना तस्लीम रज़ा हो गया, पीएचडी किया तो डॉक्टर तस्लीम रज़ा हो गया, किसी ने इंजीनियरिंग किया तो वो इंजीनियर हो गया। तो ये जो आपको खिताब लग रहा है ये आपका सिफाती नाम है ना, मौलाना डॉक्टर मौलवी ये सब आपके। लेकिन हमारे और उसके नामों में सिफत में फ़र्क ये है कि हम यहाँ खड़े रहते हैं और हमारी सिफत वहाँ खड़ी रहती है। हैं हम जब थे तो फ़कत तस्लीम रज़ा ही थे, मौलाना नहीं थे। लेकिन जब घर से निकले जवादिया पहुँचे और जब वहाँ हमने तालीम का आगाज़ किया तो वो जो मौलाना वहाँ खड़ा हुआ था वो आकर के हमसे जुड़ गया तो हम हो गए मौलाना। यानी मौलाना कहीं हैं, तस्लीम रज़ा कहीं थे, लेकिन जब मेहनत किया कोशिश किया तो वो सिफत हमसे वाबस्ता हो गई। लेकिन अल्लाह के साथ ऐसा नहीं है कि उसकी सिफत कहीं हो वो कहीं नहीं, उसकी सिफत ही ऐने ज़ात है। अगर रहमान कहा जा रहा है तो इसका मतलब ये है कि वो अबद से रहमान है और अजल तक रहमान रहेगा। अगर करीम कहा जा रहा है तो वो अबद से हम करीम हो सकते हैं, एक ज़माने तक बखील थे, इत्तफाक से बीवी करीम घराने की आ गई, उसने करम सिखा करना सिखा दिया तो हम भी करीम कहे जाने लगे। लेकिन हमारे करम में और उसके करीम होने में बहुत फ़र्क है। हम करीम न थे, कोशिश से करीम हो गए, लेकिन वो इब्तदा से करीम है और इंतहा तक करीम रहेगा। और यही बात अहले बैत रसूल में है। चूँकि अहले बैत रसूल उसके सिफात के मज़हर हैं तो जो उनकी सिफतें हैं वो अहले बैत रसूल की आगाज से है और अंजाम तक रहेगी, यानी विलादत से अर्शे महशर तक उनकी सिफत नज़र आएगी। अगर ये मोहम्मद हैं तो सिफत हम्द महशर में भी नज़र आएगी, अगर ये फातिमा हैं तो सिफत फातिरुस्समावात अर्शे महशर पे भी नज़र आएगी। तो ये सिफाती नाम है अर्रहमान अर्रहीम अत्तवाब अल्फत्ताह। मेरे साथ आप जुड़ जाइए, सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद अल-तवाब अल-फताह अर-रज़्ज़ाक अल-करीम अल-वाहिद अल-खबीर अल-अलीम, ये सब अल्लाह के सिफाती नाम हैं। सिफाती नाम में सबसे ऊपर खुद अल्लाह ने अगर अपने किसी नाम को बताया है तो वो है अर-रहमान। नहीं गौर किया आपने, वो है अर-रहमान। कुरान मजीद की सबसे पहली आयत यानी आगाज़ कलाम खुदा होता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से, और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में इसमें ज़ात के बाद सबसे पहला इसमें सिफात यानी सिफत वाला नाम अल्लाह ने अगर इस्तेमाल किया तो वो करीम नहीं है, वो तवाब नहीं है, वो फत्ता नहीं है, वो रज़ाक नहीं है, वो है रहमान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर तवाबिल करीम नहीं है, बिस्मिल्लाहिर फत्ताहिर रज़ाक नहीं है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ये आयत भी आप देख लें, हो अल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल आलिमुल ग़ैब वश्शहादा हुवर्रहमानुर्रहीम। फिर पहले रहमान को रखा, उसके बाद रहीम को रखा। हो अल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मोमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर। तो सारे नाम को रहमान के पीछे रखा। अल्लाह मलिक भी है मगर रहमान के बाद, अल्लाह गालिब भी है मगर रहमान के बाद, अल्लाह सलाम भी है मगर रहमान के बाद, अल्लाह रज़्ज़ाक भी है मगर रहमान के बाद, अल्लाह खालिक भी है
मगर रहमान के बाद ऐसा लगता है कि नामों के लश्कर में रहमान सरदार है और सब उसके सिपाही हैं। सलावत नहीं गौर किया, नहीं गौर किया, अभी तक मेरे साथ आप नहीं आ सके। रहमान एक बड़ा दायरा है और रहीम, रहीम के माने भी वही हैं, रहम करने वाला। रहमान के माने भी हैं रहम करने वाला, मगर रहमान एक बड़ा दायरा है, रहीम उसके अंदर पाया जाने वाला एक छोटा दायरा है। नहीं, मेरी बात समझ में आप तक नहीं आ रही है। अब मुझे सिलसिले से कुछ आयतें पढ़नी पड़ेगी आपके सामने, ताकि ये बात आपके जहन में उतर जाए कि ये रहमान क्या है, ताकि अब इसके बाद आगे की गुफ्तगू हो सके। अर रहमान, आइए कुरान मजीद का ये तीसरा सूरा है और इस सूरे को आले इमरान कहा जाता है। आप बच्चे वाकिफ हैं ना इस सूरे से, कुरान मजीद का तीसरा सूरा, उसका नाम क्या है? क्या नाम है? ज़ोर से बोलिए। शर्मा क्यों रहे हैं? क्यों शर्मा रहे हैं? क्या नाम है कुरान मजीद के तीसरे सूरे का? हाँ, खाने की बात होगी तो सब एक साथ मिल के बोलेंगे, है ना? सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद, साथ मिल के बोलेंगे। तो ये तीसरा सूरा है आले इमरान। इस सूरे का नाम आले इमरान क्यों है, क्यों है सूरे का नाम? कुरान मजीद के हर सूरे का जो नाम है तो वो उसके पीछे उस सूरे में ही कुछ राज छुपा होता है। जैसे कुरान मजीद के एक सूरे का नाम सूरे बकरा है, तो उस सूरे में गाय का किस्सा बयान हुआ है, जनाब मूसा और गाय का किस्सा बयान हुआ है। तो इस सूरे का नाम सूरे आले इमरान क्यों है? क्या इस सूरे का नाम सूरे आले इमरान इसलिए है कि इसमें एक नाना यानी जनाब इमरान का तस्करा हुआ है और एक बेटी यानी जनाब मरियम का जिक्र हुआ है और एक नवासा यानी जनाब ईसा का जिक्र हुआ है। पता नहीं कैसे सुन रहे हैं आप। एक नाना जनाब इमरान का जिक्र हुआ है, इमरान जनाब मरियम के वालिद हैं, और बेटी जनाब मरियम और इमरान के नवासा जनाब ईसा। तो एक नवासे का तस्करा है और एक बेटी का तस्करा है और एक नाना का तस्करा है। तो उस सूरे का नाम क्या हुआ? सूरे आले इमरान, यानी आले इमरान से मुराद एक नाना है, एक बेटी है और एक नवासा है। यानी जहाँ नवासा हो, जहाँ बेटी हो और जहाँ नाना हो, उस सूरे को आले इमरान कहा जाता है। 1400 साल से हम यही तो कह रहे हैं कि आले रसूल किसे कहा जाता है उसे समझो तो सही। हर गौर नहीं कर रहे, आप कह रहे हैं कि आल जो है वो बेटे की औलाद को कहा जाता है, बेटे की औलाद को आल कहा जाता है। यहाँ तो कोई बेटा नहीं है, यहाँ तो एक नाना है, एक बेटी है और एक नवासा है, और उस सूरे का नाम आले इमरान है। तो इसी तरीके से जब कुरान में आले इमरान आए तो उससे मुराद नवासा, बेटी और नाना होंगे। तो जब इसी तरीके से कहा जाए आले मोहम्मद तो इससे मुराद नाना मोहम्मद होंगे, बेटी फातिमा होंगी और नवासे हसन और हुसैन होंगे, नवासे हसन और हुसैन होंगे, इसके अलावा कोई भी नहीं होगा। सलावत इस कालत इमरातो इमराना, इमरान का लफ्ज आ गया, इस कालत इमरातो इमराना इन्नी नजरतु लका मा फी बतनी मुहररन। और इमरान की जौजा ने कहा, इस कालत इमरातो इमराना इन्नी नजरतु लका मा फी बतनी, कि मैं नजर मानती हूँ कि जो कुछ भी मेरे पेट में है। नजर तो लगा माफी बतनी मुहर्ररन, जब वो पैदा होगा जो मेरे पेट में है
तो मैं उसे अल्लाह के घर की खिदमत के लिए वक्फ कर दूंगी, नज़र कर दूंगी, मैं नज़र मानती हूँ। इस कालत इमरातो इमराना इन्नी नज़र तो लगा माफ़ी बतनी मुहर्ररन फतकब्बल मिन्नी इन्नका अंता सबीउल अलीम। और ए अल्लाह, तू बड़ा सुनने वाला है, तू मेरी पुकार को कबूल कर ले, तू समी भी है और अलीम भी है। लेकिन फलम्मा वज़अतहा, लेकिन जब विलादत हुई 9 महीना गुजारने के बाद, फलम्मा वज़अतहा, हाँ कालत वज़अतहा उनसा वज़अतहा उनसा, लेकिन जब विलादत हुई तो इमरान की जौजा ने कहा कि अल्लाह ये क्या हो गया, मैंने नज़र मानी थी कि बेटा होगा तो मैं उसे तेरे घर के लिए वक्फ कर दूंगी, मगर यहाँ तो बेटा नहीं हुआ, यहाँ तो बेटी हो गई। वज़अतहा उनसा, बेटी हो गई। तो उधर से जवाब आया, दिलासा नहीं दिया गया कि हन्ना इमरान की बीवी घबराओ नहीं, अब की बार हम तुम्हें बेटा दे देंगे, ये नहीं कहा गया। ये कहा गया कि लैसा ज़करो कल उनसा, अए इमरान की सौजा घबरा नहीं, मैंने तुझे ऐसी बेटी दी है कि लैसा ज़करो, दुनिया का कोई बेटा इसका मुकाबला नहीं कर सकता, दुनिया का कोई बेटा इसका मुकाबला, लैसा ज़करो, कोई बेटा इसका मुकाबला नहीं कर सकता, ऐसी बेटी हमने तुम्हें अता कर दी है। कभी बेटे और बेटी में तफरीक न किया कीजिए, बेटी पैदा हो गई तो मायूस हो गए, बेटा पैदा हो गया तो ढोलक बजाने लगे, भाई हो गया, भाई हो गया। कुरान कह रहा है कि मैं कादिर हूँ, ये मेरे इख्तियार में है, तुम बेटे पर घमंड न करना, मुमकिन है कि तुम्हें बेटा हो और बाद में चलकर वो फिरौन बन जाए, वो नमरूद बन जाए, वो हामान बन जाए, वो कारून बन जाए, वो शद्दाद बन जाए, ये मेरे इख्तियार में है, मैं जो दे दूँ खुशी से कबूल कर लेना, बेटा दूँ तो कबूल कर लेना, बेटी दूँ कबूल कर लेना, अगर तुम मेरी मर्जी पर राजी रहोगे तो बेटा दूंगा तो अली बन जाएगा, बेटी दूंगा तो फातिमा बन जाएगी। सलावत भाई, पीछे के लोग बड़े घबराए हुए लग रहे हैं, लगता है कि हम ऐसा तो नहीं समझते, तो खुशफहमियाँ रखी जाती हैं कि मोमिन कुरान से उलझता नहीं है, कुरान को गले लगा लेता है। तो अभी जो बैठे हुए हैं आप, तस्लीम रज़ा को गले लगाने के लिए नहीं बैठे हुए हैं, कुरान को गले लगाने के लिए बैठे हुए हैं, इसलिए कि आपके सामने कुरान की आयतों की तिलावत की जा रही है। इसलिए मैं उम्मीद करता हूँ कि आयत कुरानी पर आप सब मिलजुल कर एक जोरदार नारे हैदरी से इसका इस्तकबाल करेंगे। नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे रिसालत, नारे सलावत, रहमान तक जाना है, रहमान तक जाना है। हाँ मेरे अजीजो, लैसा ज़करो कल उनसा, मैंने एक ऐसी बेटी दी है कि ज़माने में कोई इस बेटा इसके बराबर नहीं। यही वजह थी कि जनाबे मरियम की शादी नहीं हुई, क्यों? इसलिए कि मफजूल अफजल पर हाकिम नहीं हो सकता, मफजूल अफजल पर कोई लड़का ऐसा था ही नहीं जो मरियम से अफजल हो। अगर लड़की इंजीनियर हो और लड़का मैट्रिक हो, शादी हो जाए तो उसूलन ये गलत है, इसलिए कि हमारा झगड़ा तो इसी बात पर है 1400 साल से कि मफजूल अफजल पर हुकूमत नहीं कर सकता। नहीं गौर किया आपने, नहीं गौर किया, हमारा झगड़ा किस बात पर है कि मफजूल अफजल पर हुकूमत नहीं कर सकता। अली अफजल है, इनके रहते हुए कैसे मुमकिन है कि कोई मफजूल आकर अली पर हुकूमत करे? नहीं गौर नहीं कर रहा मेरे अजीजों, यही तो है
कोई इनके मुकाबले में था ही नहीं मरियम के बराबर, तो वो कुफू कैसे बन जाता? जब कुफू नहीं बनता तो शादी कैसे होती? और यही वजह है कि फातिमा भी ऐसी थी कि उनके मुकाबले में कोई भी न था। ये तो अल्लाह ने अली को काबे से भेजा, अल्लाह ने अली को काबे से भेजा ताकि फातिमा का कुफू मिल जाए, फातिमा का हमसर कोई आ जाए, फातिमा के बराबरी का कोई आ जाए। लोग कहते हैं ये भी अहले बैत, ये भी अहले बैत, ये भी अहले बैत। मैं कहता हूँ हाँ हाँ हाँ, अहले बैत हैं, इनको भी अहले बैत हम मानेंगे, इनको भी अहले बैत मानेंगे, मगर अहले बैत मानने के लिए एक शर्त है, और वो शर्त ये है कि बेटी नबी के घर की हो और बेटा अल्लाह के घर का हो, बेटा अल्लाह के घर का हो। और जब ये दोनों मिले तो जो औलाद पैदा हो वो अहले बैत कहलाएगी। एक घर रसूल का होगा, एक घर अल्लाह का होगा, दोनों जब मिलेंगे तो अहले बैत हो जाएंगे। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। गौर कर रहे हैं आप, लैसा ज़करो कल उनसा कफ़लहा ज़करिया, मरियम की किफालत ज़करिया के ज़िम्मे आई। और कुल्लमा दखला ज़करियल मेहराब, कुल्लमा दखला अलैहा ज़करियल मेहराब। और ज़करिया ने बैतुल मुकद्दस में मशरक़ी गोशे पर एक हुजरा बना दिया था मरियम के लिए, मरियम उसी में रहती थी। ज़करिया जब कहीं बाहर जाने लगते थे तो ताला लगा देते थे, और जब आते थे तो ताला खोलकर अंदर दाखिल होते थे। ये मरियम की परवरिश हो रही है। कफ़ला ज़करिया, और कफालत कर रहे थे ज़करिया। कुल्लमा दखला अलैहा ज़करियल मेहराब, एक रोज जब ज़करिया ताला खोल कर हुजरे में आए जहां मरियम को छोड़ा था, छोड़ कर जाते थे, तो क्या देखा कि मरियम मेहराब में बैठी हैं इबादत में। वजदा इंदहा रिस्कन, और मरियम के सामने एकदम तरोताज़ा खानों से भरा हुआ दस्तरखान रखा हुआ है। वजदा इंदहा रिस्कन, उनके सामने एकदम दस्तरखान रखा हुआ है और उसमें तरोताज़ा खाने हैं और बेमौसम के फल हैं। सीज़न आम का नहीं है मगर आम है, सीज़न सेब का नहीं है मगर सेब है, हाँ सीज़न अंगूर का नहीं है मगर बेमौसम के फल उसके अंदर रखे हुए हैं। वजदा इंदहा रिस्कन, उसके अंदर बेमौसम के। तो जो देखा ज़करिया ने तो पहले चौंके, करे ताला तो बाहर से बंद करके गया था, ये आया कहाँ से? तो बेसाख्ता कहा, या मरियम अन्ना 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 लके हाजा, या मरियम अन्ना लके हाजा, मरियम ये कहाँ से आया? मरियम हैरत है इसमें, मरियम ये कहाँ से आया? बाहर से ताला बंद था, ये तुम्हें कौन दे गया? अन्ना लगे हाजा, कहाँ से आया, कहाँ से आया? तो मरियम ने एक सतरी जवाब दिया, हुआ मिन इंदल्ला, हुआ मिन इंदल्ला। ज़करिया घबराओ नहीं, ये अल्लाह की तरफ से आया है। इन्नल्लाह यर्ज़ुकु मन यशाउ बग़ैर हिसाब, और अल्लाह जिसे चाहता है बग़ैर हिसाब के रोज़ी दे देता है। इन्नल्लाह यर्ज़ुकु मन यशाउ बग़ैर हिसाब, बग़ैर हिसाब के रोज़ी दे देता है। हुआ मन इन्नल्लाह, कहाँ से आया मरियम? तो एक जवाब दिया, ये अल्लाह की तरफ से आया है, और अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब रोज़ी दे देता है। अब जो ज़करिया ने
बेमौसम का फल देखा मरियम के सामने तो जकरिया का एहसास जागा और कुछ ख्याल पैदा हुआ और वो सोचने लगे अथर भाई कि अरे जो अल्लाह मरियम को भी मौसम का फल दे सकता है वो हमको बगैर मौसम का बेटा क्यों नहीं दे सकता। पता नहीं कैसे सुन रहे हैं आप कुरान को, पता नहीं कैसे सुन रहे हैं। वो मरियम को जो खुदा मरियम को बेमौसम का बेटा दे सकता है वो जकरिया को बेमौसम फल दे सकता है, मरियम को वो जकरिया को बेमौसम का बेटा क्यों नहीं दे सकता। बेमौसम इसलिए कह रहे हैं कि औलाद होने की भी कोई उम्र हुआ करती है। जकरिया की उम्र 100 साल पार कर गई है, 100 साल जकरिया की उम्र पार कर चुकी है, अब तो औलाद होने का कोई तसव्वुर नहीं है। लेकिन जकरिया को यह ख्याल पैदा हुआ कि जो अल्लाह इतना बड़ा कादिर है कि बेमौसम का फल मरियम को दे सकता है वो मुझे बेमौसम की औलाद क्यों नहीं दे सकता, है क्यों नहीं दे सकता। अब यहां से सीधे चलिए, ये पढ़ रहा था सूरह आले इमरान, अब यहां से सीधे चलिए सूरह मरियम में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काफ हा या ऐन स्वाद ज़िक्रो रहमत रब्बिक अब्दहु ज़करिया। और ऐ मेरे पैगंबर जरा इनसे ज़करिया का तज़किरा भी कर दीजिए। इस दादा रब्बहु निदान खफिया, मरियम के सामने बेमौसम का फल देखकर ज़करिया का एहसास जागा, शौक जागा कि जो अल्लाह मरियम को बेमौसम का फल दे सकता है वो यकीनन मुझे भी दे सकता है। इस नादा रब्बहु निदान खफिया, उन्होंने नहायत आहिस्ता आवाज में अपने रब को पुकारा। या आहिस्ता आवाज में क्यों पुकार रहे हैं? वश्ताल रास व शैबा, इसलिए कि उनके बाल गायब हो चुके थे बुढ़ापे की वजह से, सर भड़क उठा था। वश्ताल रास व शैबा, सर ये कुरान की फसाहत है, पता नहीं कैसे आप समाप्त कर रहे हैं। वश्ताल रास व शैबा, गिरा था बाल, मगर कुरान बाल का नाम नहीं ले रहा है, कह रहा कि वश्ताल रासो शैबा, और बुढ़ापे की आग से उनका सर भड़क उठा था। अरे मेरे दोस्तों, जब सवारी भड़कती है तो क्या गिरता है? जब सवारी भड़केगी तो क्या गिरेगा? सवारी जब भड़कती है तो सवार गिरता है। तो तुम्हारे सर पर कौन सवार है? तुम्हारे सरों पर बालों की सवारी है। जब बुढ़ापे की आग से ये सर भड़केगा तो सबसे पहले इसकी सवारी बाल गायब हो जाएंगे। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। ये फसाहत पुरानी है कि तुम्हारे बुढ़ापे को उसने डायरेक्ट नंगा नहीं किया। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। वश्ताल रास व शैबा व लम्हा कुम बिदुआए का, और बुढ़ापे की आग से सर भड़क चुके हैं। वल अज़्म मिन्नी वहनल अज़्म मिन्नी, और हड्डियाँ कमज़ोर हो चुकी हैं, हड्डियाँ कमज़ोर हो चुकी हैं बुढ़ापे की आग से। इज़नादा रब्बहु निदान खफिया, नहायत आहिस्ता आवाज़ से उन्होंने अपने रब को पुकारा। ये ज़करिया आहिस्ता आवाज में अपने रब को क्यों याद कर रहे हैं? क्या इसलिए याद कर रहे हैं कि ऐसी चीज़ मांग रहे हैं कि पता नहीं वो मिलेगी कि नहीं मिलेगी, लेकिन अगर मिलने से पहले आसपास के बगल के इबादत गुजारों ने सुन लिया तो महल्ले में तमाशा ज़रूर हो जाएगा कि देखो मियाँ बड़े मियाँ को अब शौक जागा है, 100 साल पार कर गए और अब कह रहे हैं कि अल्लाह मुझे बेटा दे दे। तो शर्म के मारे इज़नादा रब्बहु निदान खफिया, ज़करिया ने निहायत आहिस्ता आवाज से खफी आवाज में सुबुक आवाज में अपने अल्लाह को पुकारा। असर्रु कौलकुम अबिजहरु बिही इन्नहु अलीमुम बिज़ाति सुदूर, कुर्बान जाओ उस खुदा पर कि जोर से पुकारो तो भी सुन लेता है, धीरे से पुकारो तो भी सुन लेता है, ना पुकारो तो भी सुन लेता है।
असर कौलकुम अभी झरू भाई, जोर से बोलो तो भी सुन लेता है, अभी झरू भाई आहिस्ता बोलो तो भी सुन लेता है, ना बोलो सिर्फ दिल में ख्याल पैदा करो तो अलीम बेजाती सुदूर वो दिलों का राज जान लेता है। सलावात पढ़िए मोहम्मद वाले तो वो शौक जागा भी ये मौसम का फल देख। कभी कभी इंसान गाफिल रहता है, कुछ चीज़ें इंसान को जगा देती हैं। तो इज़नादा रब्बू निदान खफिया इन्नी बहनल अज़्म मिन्नी वश्ताअलर रासु शैबा, और नहायत ही आहिस्ता आवाज़ में पुकारा, ए अल्लाह तू देख रहा है बुढ़ापे की आँख से मेरा सर भड़क उठा है और हड्डियाँ चटकने लगी हैं, ये घुटनों में दर्द, ये कोहनियों में दर्द, ये जोड़ों में दर्द, ये सब अलामत ज़ौफ़ी तो है। वस्त वहनल अज़्म मिन्नी, मेरी हड्डियाँ कमज़ोर हो गई हैं। हुआ इन्नी खिफ्तुल मवालिया मिन वराई, और मैं डरता हूँ कि मेरे बाद कुछ नाकारे लोग मेरे जानशीन न बन जाएं, मेरी गद्दी पर न बैठ जाएं, इसलिए कि वकानत इमराती आकरन, मेरी बीवी बांझ है उससे औलाद नहीं हो सकती, मैं 100 साल पार, मेरी बीवी बांझ, और खौफ है कि मेरे बाद कुछ नाखलफ लोग दीन के वारिस न बन जाए, गद्दी पर न बैठ जाए, इसलिए तू मुझे एक बेटा दे दे। इज़नादा, और ए मेरे महबूद लम अकुम बिदुआए का रब्बे शकिया, ऐ मेरे महबूद मैं कभी भी तेरी बारगाह में दुआ करके मायूस नहीं हुआ हूँ। रब्बे हबली मिल्ला दुन का वलिया, ए अल्लाह तू अपनी नज़दीकी से मुझे एक औलाद अता फरमा दे, यरसुनी व यरसु मिन आले याकूबा, जो वारिस हो मेरी और याकूब की, वजअलहु रब्बे रदिया, और उससे तू राजी रहे, तू मुझे एक ऐसा बेटा एक ऐसी औलाद अता फरमा दे जो मेरे बाद मेरी वली बने और वारिस करार पाए और तू उससे राजी हो जाए, राजी रहे। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, ज़करिया हैं जिन्हें औलाद नहीं है मगर वो मांग रहे हैं, हवाला ये दे रहे हैं कि मेरे बुढ़ापे की लाठी न बने। मैं लाठी के लिए नहीं मांग रहा हूँ, मैं अपने बुढ़ापे के सहारे के लिए नहीं मांग रहा, मैं इसलिए मांग रहा हूँ कि मैं नबी हूँ ना, अगर मैं कोई वारिस छोड़कर नहीं जाऊँगा तो कोई इधर उधर का आकर मेरी गद्दी पर बैठ जाएगा, कब्जा जमा लेगा, बैठेगा मेरी गद्दी पर, बर्बाद करेगा तेरे दीन को, बैठेगा मेरी गद्दी पर, बर्बाद करेगा तेरे दीन को, ए अल्लाह इसलिए तू मुझे एक औलाद दे दे जो मेरी गद्दी को संभाले और तेरे दीन को संभाले। ज़करिया ने ये बता दिया कि नबी लावारिस अमानतों को छोड़कर नहीं जाया करता, जाने से पहले कोई जायज वारिस का इंतजाम करके जाता है। अब ये बताओ ज़करिया बड़े नबी हैं या मोहम्मद मुस्तफ़ा बड़े नबी हैं? क्या नहीं हमारे पैगंबर बड़े नबी हैं? तो जब छोटे नबी को इस बात का ख्याल है कि नबी बगैर वारिस छोड़े नहीं जाया कर सकता, तो हमारा पैगंबर बगैर वारिस बनाए कैसे चला जाएगा? मेरे पैगंबर ने वारिस छोड़ा है, कुरान का भी वारिस छोड़ा है, दीन का भी वारिस छोड़ा है। ज़करिया के वारिस का नाम यहिया है, मोहम्मद मुस्तफ़ा के वारिस का नाम अली है, हसन है और हुसैन है। सलावात माशाअल्लाह, इस आवाज़ को सलामत रखे। मैं रहमान के करीब पहुंचने वाला हूं। सूरह आल इमरान से बात शुरू हुई थी, सूरह मरियम में आ चुका हूं,
وَجْعَلَهُ رَبِّ رَضِيَّا، اے اللہ تو مجھے ایک بیٹا دے دے۔ یا زکریہ اِنَّا نُبَشِّرُكَ بِغُلَامٍ، اے زکریہ میں تمہیں ایک بیٹے کی بشارت دیتا ہوں، اسمہ یحییٰ، اور اس کا نام بھی بتا دیتا ہوں، اس کا نام یحییٰ ہے۔ زکریہ کا بیٹا یحییٰ پیدا نہیں ہوئے ہیں، مگر نام کا اعلان ہو گیا کہ ان کا نام یحییٰ ہے۔ یحییٰ ہے جو بڑے گھرانوں کے بڑے بچے ہوا کرتے ہیں، لائق اولادیں ہوا کرتی ہیں، ان کے آنے سے پہلے ان کے ناموں کا پرچار ہو جایا کرتا ہے۔ پتا نہیں کیسے سن رہے ہیں، پرچار ہو جایا کرتا ہے۔ ابھی یحییٰ آئے نہیں ہے، مگر نام کا پرچار ہو رہا ہے کہ ان کا نام یحییٰ ہوگا۔ زکریہ کو ایک بیٹا ہوگا، اس کا نام یحییٰ ہوگا، یحییٰ ہوگا، پرچار ہو رہا ہے۔ تو اب بھی آپ کو تعجب ہے کہ ہمارے پیغمبر کا نام توریت میں کیوں ہے، ہمارے پیغمبر کا نام انجیل میں کیوں ہے، ہمارے پیغمبر کا نام زبور میں کیوں ہے؟ ارے جو بڑے لوگ ہوتے ہیں ان کے نام کا پرچار پہلے ہوتا ہے، آتے بعد میں، تسلیم رضا بعد میں آیا ہے، نام کا اعلان پہلے ہو گیا ہے۔ جبکہ میری کوئی حیثیت نہیں ہے، صلوات پڑھیے محمد۔ میں صرف ان کا ذکر کرنے کے لیے آیا ہوں۔ تو نام کا اعلان پہلے سے چل رہا ہے، آیا بعد میں۔ تو جب ان کے ذکر کرنے والوں کے نام کی حیثیت یہ ہو سکتی ہے، تو خود ان کا مقام کیا ہوگا، آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ یا زکریہ اِنَّا نُبَشِّرُكَ بِغُلَامٍ نِسْمَهُ یحییٰ لم نجعلہ من قبل سمیع، اس کا نام یحییٰ ہوگا۔ تو زکریہ کہتے ہیں وکانت امراتی آخر، اللہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ بیوی بانج ہے، وقد بلغت من الکبر عطیہ، اور مجھ پر ایسا بڑھاپا طاری ہو چکا ہے کہ بس آج گیا کل گیا، ایک دم کبر و عطیہ۔ اور تو کہہ رہا بیٹا ہوگا، زکریہ مانگا تو تم ہی نے ہے نا، تو کیا تم کو میری کبریائی میں شک ہے، میری قدرت ہے، بیٹا ہوگا تمہیں۔ اور زکریہ کو بیٹا ہوا یحییٰ۔ پھر سورہ مریم میں کلام آ گیا بڑا، اب آ گئے رحمان کی منزل پر۔ وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ، اور میرے پیغمبر ذرا مریم کا بھی ذکر کر دیجئے۔ سورہ عمران میں مریم کا چرچرا چل رہا تھا نا، بیچ میں پھلوں کو دیکھ کر زکریہ کی یاد آئی، قرآن کو زکریہ کا تذکرہ کیا، پھر مریم کی بات نکالی۔ وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ، اور مریم کا ذکر کیجئے۔ فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا، اور ہم نے مریم کے پاس جبکہ ان کا حجرہ بند تھا، تالا باہر سے زکریہ بند کر کے گئے تھے، فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا، ہم نے اپنے فرشتے جبریل کو بھیجا، کس کے پاس، مریم کے پاس، فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا، جبریل کو بھیجا۔ اچانک سے جبریل مریم کے حجرے میں نمودار ہو گئے، اچانک سے ایک دم سے مریم کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا، مگر جبریل جبریل کی صورت پہ کھڑے نہیں ہوئے، بَشَرًا سَوِيًّا، بشر کی صورت میں مریم کے سامنے آ کر کھڑے ہوئے۔ کیوں کھڑے ہوئے بشر کی صورت میں؟ اس لیے کہ ابھی ملک بن کر نہیں آئے ہیں۔ انا رسول و رب کے لہبے لگے غلامن زکیہ، میں اللہ کی طرف سے رسول بن کر آیا ہوں تاکہ تمہیں بتاؤں کہ اللہ تمہیں ایک بیٹا دینے والا ہے۔ بھائی جبریل تو نوری مخلوق ہے نا، فرشتے نوری ہوا کرتے ہیں نا، جبریل نوری مخلوق ہے، اس میں کسی کو شک تو نہیں ہے، جبریل کے نور ہونے میں کسی کو شک تو نہیں ہے، ہے کہ نہیں ہے، بولیے، نہیں ہے نا، ہے نا، فرشتے نوری ہوا کرتے ہیں کہ نہیں ہوا کرتے، نوری ہیں۔ مگر قرآن کہہ رہا ہے کہ جب مریم کے سامنے آئے جبریل،
तो बशरन सविया, बशर बनकर आए, आदमी की सूरत लेकर आए। आदम क्यों आदमी की सूरत लेकर आए? इसलिए कि इस वक्त उनका ओहदा फरिश्ते का नहीं है, इस वक्त इनको रसूल के ओहदे पर फायज करके भेजा गया है, रसूल बनाकर भेजा गया है। और एक बशरी खाका रखने वाली मरियम की रहनुमाई के लिए, लिहाजा नूरी मखलूक है जिब्रील, लेकिन जब मरियम जो एक इंसान है उनकी रहनुमाई के लिए आना हुआ तो नूरी पैकर में नहीं आए, बशरी पैकर में, आदमी के मिट्टी के सांचे में, मिट्टी के पैकर में ढल कर जिब्रील मरियम के सामने खड़े हुए। तो आप ये बताइए, ये जो जिब्रील मरियम के सामने आदमी की सूरत में खड़े हुए हैं, तो क्या अब ये नूरी नहीं रहे? अब ये नूरी नहीं है? अब ये खाकी हो गए? अब ये हम जैसे हो गए? भाई बताओ ना, बताओ ना, ये जो जिब्रील मरियम के सामने खड़े हैं बशर बनकर, तो क्या ये बशर बन गए? हम जैसे हो गए? आदमी हो गए? मिट्टी के हो गए? कहा नहीं नहीं, ये नूर हैं, नूरी हैं, आसमानी हैं। जरूरत के तहत इन्होंने बशरियत का लिबास पहना है, मगर ये हम जैसे बशर नहीं है, ये नूरी हैं, नूर ही रहेंगे। लेकिन चूंकि अभी एक बशर की रहनुमाई के लिए आए हैं, लिहाजा बशरियत के पैकर में ढल कर आए हैं। तो जब जिब्रील बशरियत का लिबास पहनने के बावजूद हम जैसे बशर नहीं हो सकते, वो नूरी थे, नूरी ही रहेंगे, तो हमारे पैगंबर भी रिसालत के मनसब पर अगर बशरियत के पैकर में आए तो हम जैसे बशर नहीं हो सकते। वो नूरी मखलूक हैं, उनकी इब्तदा भी नूर है, इंतहा भी नूर है, और ये इब्तदा भी नूर है, वो नूर थे, नूर हैं और नूर रहेंगे। सलावत पढ़िए मोहम्मद। मजलिस इख्तिताम की तरफ है। बशरन सविया, मैं अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ रसूल हूँ और बशारत देने आया हूँ कि अल्लाह आपको एक बेटा देने वाला है। तो मरियम घबरा के कहती हैं कि लम यमससनी बशरा व लम आको बगिया, औलाद पैदा होने के दो ही ज़रिए हैं, एक हराम है और एक हलाल है, या निकाह से होगा या हराम ज़रिए से होगा, लेकिन शादी मेरी हुई नहीं और मैं मासूमा हूँ, हराम का तसव्वुर भी नहीं आ सकता। लम यम ससनी बशरा, हमसे कोई बशर मस नहीं हुआ, वलम आको बगिया, और मैं मासूमा हूँ, मेरी शादी हुई नहीं है, कोई बशर मस नहीं हुआ, तो का बेटा कैसे होगा? एक सतरी जवाब दिया, वकाना अमरम मकजिया, ये तुम्हारे रब की मर्जी है। लेकिन वो जो सूरत थी, फारसलना इलैहा रूहना फतमस्सला लहा बशरन सविया, अचानक से एक आदमी, ये तो हम जान रहे हैं, कुरान ने बताया तब कि वो आदमी नहीं थे, वो जिब्रील थे, है ना। एक आदमी अचानक से बंद हुजरे में मरियम के सामने आकर खड़ा हो गया, तो मरियम का रिएक्शन क्या हुआ? काल औसो, अब देखिए वो रहमान आ रहा है जिसका आप इंतज़ार कर रहे थे। काला औसो बिर रहमान इन कुंत तकिया, जैसे ही एक आदमी को आपने सामने खड़ा पाया तन्हाई में, मरियम घबरा गई, फौरन कहती है मैं पनाह मानती हूँ, मैं पनाह चाहती हूँ, औज़ो बिल करीमे नहीं, औज़ो बिल तवाबे नहीं, औज़ो बिल फताहे नहीं, औज़ो बिल रज़ाके नहीं, औज़ो बिल रहमान, मैं रहमान की पनाह चाहती हूँ, इन कुंतो तकिया, और मैं उसी की पनाह में जा रही हूँ। आए मेरे दोस्तों और आए ख़वातीन,
कुरान आप सबसे मुखातब है कि जब तुम्हारी इस्मत पर खतरा महसूस हो, जब इस्मत पर दाग होता नजर आए, तो तुम अल्लाह के नाम रहमान को इस्तेमाल करके उसकी पनाह में चले जाना। रहमान में इतनी ताकत है कि तुम्हारी इस्मत भी बच जाएगी, तुम्हारी आबरू भी बच जाएगी। सलावात पढ़िए मोहम्मद। रहमान की ताकत, मरियम ने किसी की पनाह इख्तियार नहीं किया। जब आबरू पर खतरा नजर आया तो मरियम ने रहमान की पनाह इख्तियार किया। बात तमाम हो रही है। दो आयतें और हैं मेरे अजीजों। रहमान की पनाह इख्तियार किया मरियम ने और उन्होंने कहा कि बेटा होगा। इन्होंने कहा कि कैसे होगा, का ये तुम्हारे रब की मर्जी है। उसके बाद फहमलतहु फंतबज़त बिही मकानन क़सीरा, बस हमल ठहर गया, बस दर्द शुरू हो गया। फहमलतहु फंतबज़त मकानन क़सीरा, और मरियम तोड़ पड़ी एक सन्नाटे मकान की तरफ। मकानन कसिया, देखिए अब तक जो कलाम था सूरह मरियम का उसमें कहीं पर फा नहीं था, फा फेजबर फा नहीं था, लेकिन अब फा आ रहा है। फहमलतहु बस हमल तैरा, फंतबज़त बस दर्द हुआ, मकानन कसिया फाजाहल मखास बस विलादत हो गई। समझ रहे हैं आप, नहीं गौर किया आपने? पता नहीं मेरे मजमा कुरान को कैसे सुन रहा है। अभी तक फा नहीं था लेकिन अब फा इस्तेमाल हो रहा। फहमलतहु फंतबज़त फाजाहल मखास बस हमल ठहरा, बस दर्द हुआ, बस विलादत हुई। ये फा क्यों आ रहा है? फा ये बताने के लिए आ रहा है कि बीच में कोई गैप नहीं है, कोई फासला नहीं है, कोई घंटा मिनट नहीं है। फहमलतहु बस हमल ठहरा, फंतबस बस दर्द हुआ, फाजाहल मखास बस विलादत हुई। नहीं समझ में आ रहा ना ये फा? आपको फा समझ में नहीं आ रहा ना? फहमलतहु फंतबसत फाजाहल मखास, ये फा आपको समझ में नहीं आ रहा ना? नहीं आ रहा है ना? नहीं आ रहा है ना? तो मन कुंतो मौला फहाजा अली उल मौला, मन कुंतो मौला फहाजा अली उल मौला, बस हमल ठहरा, बस दर्द हुआ, बस विलादत हुई। इस फा ने बताया कि हमल ठहरने, दर्द होने और विलादत होने में कोई गैप नहीं है, सब एक के बाद एक हुआ। इस फा ने हमें यह भी बताया, मन कुंतो मौला फहाजा अली उल मौला, रसूल के मौला होने में और अली के मौला होने में कोई गैप नहीं है। इधर रसूल गए, इधर अली मौला हुए। सलावात पढ़िए। हमलतहु फंतबज़त फाजाहल मखास इलाजे नखलते। अब जब सब फौरन फौरन हो गया, दर्द हमल ठहरा, और जब हमल देखा कि पूरा आसार नुमाया हो गया, मरियम भागी तो रास्ते में दर्द शुरू हो गया। अब पहुँचते पहुँचते खजूर के तने के पास विलादत हो गई। ये कैसा सिनेरियो है, यकीनन मेरा मजमा इसको महसूस ही नहीं कर सकता, क्योंकि हम बड़ी सतही ज़हनियत लेकर मजलिसों में आजकल बैठते हैं। ज़रा डुबोइए कुरान के अल्फाज में, कुरान के अंदाज़े बयान में, तो आप खुद से आपका दिल सुभानअल्लाह कहने लगेगा, खुद से दिल बोलने लगेगा। इलाजी दखलते, कैसा कैफियत थी यार महसूस नहीं कर सकते।
ये एक वो खातून महसूस करेंगी कि जिसकी शादी ना हुई हो, कैसी कैफियत, कैसी कैफियत। कुरान ने मरियम की ज़ुबानी ये खाका खेचा, खाका खेचा, वो खाचा क्या है? बस दो जुमला कुरान ने कहा, कालत या लैतनी मितो कबला हाजा, आय काश मैं ये दिन देखने से पहले मर गई होती। मितो मरियम कह रहे, मितो कबला हाजा, ये दिन देखने से पहले मैं मर गई होती। वकुंता नसी यम मनसिया, या कहीं खो गई होती, कहीं गुम हो जाती, मेरा वजूद बिट जाता ये दिन देखने से पहले। यो लैतनी मितो कबला हाजा, मितो कबला हाजा, ए अल्लाह ये दिन देखने से पहले मुझे पौत क्यों नहीं आ गई थी, मैं मर क्यों नहीं गई थी, अब मैं किस मुंह से सामना करूंगी, मैं लोगों से क्या बताऊंगी, मैं कहीं गुम हो जाती, जमीन फट जाती, मैं उसमें समा जाती। कितनी बेचैनी है मरियम के लहजे में, कितनी बेचैनी है उसे आप महसूस भी नहीं कर सकते। इधर से जितनी बेचैनी थी, जितना इस्तराब था, उधर से वैसे ही जवाब आया, मरियम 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 हुज़ी इलैका रतबन जलिया वकर्री ऐनन, ऐ मरियम कोली वशरबी वकर्री ऐनन। मरियम ये क्या बोल रही हूँ, मैं मर जाती, जमीन फट जाती, मैं समा जाती। अरे मरियम खाओ पियो, चश्मा जारी कर दिया है, खाओ मरियम, किस टेंशन में हो, खाओ मरियम। मैं कह रहा मर जाती जमीन, अरे मरियम क्या कह रही हो, मैं मर जाती जमीन फट जाती। अरे तुम अकेले हो, तुम्हारे साथ तुम्हारा खुदा भी तो है, तुम्हारा खुदा भी तो है, मर जाती, मैं जमीन फट जा समा जाती। ककोली मरियम खाओ, वशरबी अरे मियाँ पियो, सोच क्या रहे हो, वकर्री ऐनन और बेटों को देखो और अपनी आंखों को ठंडी करो, आंखों को बोलो, यहाँ जान मुंह में आके फंस गई है और तू कह रहा कि खाओ पियो आंखों को ठंडी करो। का मरियम घबरा क्यों रही हो, तुम्हें यही तो घबराहट है कि किसी ने देख लिया और पूछ लिया तो हम क्या करेंगे। इम्मा तरैयना मिनल बशरे अहदा, अगर किसी बशर ने देख लिया कि मैं कुंवारी मरियम गोद में बच्चा लिए हुए हूँ तो मैं क्या जवाब दूंगी। अब देखिए वो लफ्ज़ रहमान आ रहा है, आ रहा है लफ्ज़ रहमान, मेरी गोद में बच्चा है, मैं क्या जवाब दूंगी, मैं कुंवारी हूं, क्या जवाब दूं। हिम्मत रैयना में लल बशरे आधा, अगर किसी बशर ने देख लिया तो क्या कहूंगी। मरियम खाओ पियो, सुनो मैं तुम्हें एक वजीफा बता रहा हूं। अरे किसी पीर फकीर के पास जाते हैं परेशानी लेकर तो कोई वजीफा बताता है ना कि मैं बड़ी परेशान हूँ, कारोबार नहीं चल रहा, कोई वजीफा बता दीजिए, हाँ शादी नहीं हो रही है, कोई वजीफा बता दीजिए, कुंवारा बूढ़ा हो रहा हूँ, कोई वजीफा बता दीजिए, जाते हैं ना। तो मरियम ने कहा हिम्मत रहिया ना मिलल बशरे आधा, क्या करूँगी। ए मरियम मैं तुम्हें एक वजीफा बता रहा हूँ, कल ना बता फकूली, जब तुमसे कोई पूछे तो कहना इन्नी नजर तो लिर्रहमान, इन्नी नजर तो लिर्रहमान, हमने रहमान की, अब न करीम न गफूर न तवाब न फता, हमने रहमान की नजर मानी है। और रहमान ने कहा कि चुप रहना, लोग तुम पर भोंकेंगे, मगर तुम चुप रहना, तुम्हारी तरफ से जवाब मैं दूंगा। समझ गया, जब इस्मत पर खतरा है तो रहमान की पना लो, और जब जमाना तुम्हारा दुश्मन हो जाए तो चुप रहकर रहमान को आगे कर दो।
सलावात पढ़िए इमाम पर। रहमान को आगे कर दो। मरियम ये तुम्हें वजीफा बता रहा हूँ, तुम चुप रहना बस, कह देना कि रहमान ने कहा चुप रहो, है ना। अब्बा मैं जाऊँगा और वहाँ सब छेड़छाड़ करेंगे। अब्बा अरे बेटा मैं कह रहा हूँ ना कि कोई तुझे तू छेड़ेगा बस तू चुप रहना, बस चुप रहना, उन सब का हिसाब किताब मैं करूँगा, ये मेरे जिम्मे, बस तू चुप रहना। तो आए मोमिनो सूरह मरियम ने ये तुम्हें सबक दिया है, अगर तुम सच्चाई पर हो, ईमानदारी पर हो और तुम्हारा दुश्मन सारा ज़माना हो जाए, सब ये कवट जाए, तो तुमको जवाब देने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह कहता कि तुम्हारा काम चुप रहना है, जवाब हम देंगे इसलिए कि तुम सच्चाई पर हो। लोग कहते हैं कि अली 25 साल तक चुप क्यों रहे, अरे नहीं सुन रहे आप, अली 25 साल तक चुप क्यों रहे, यही सूरह मरियम वाला वसूल था जिसने अली को चुप रखा कि जब तुम सच्चाई पर हो और तुम्हारे खिलाफ सारे जाहिल एका कर लें तो तुम्हें बोलने की जरूरत नहीं है, तुम्हारी तरफ से मैं बोलूंगा, मैं उनको जवाब दूंगा। आए अली तुम चुप रहना, मैं बताऊंगा कि इनका मुकाम क्या है। और ऐसा बताया कि 1400 साल हो गया आज भी लानत बरस रही है। सलावत करिए मोहम्मद। मैंने उसको तमाम कर दिया, मैंने एक मरतबा ज़ोरदार सलवात से मेरा साथ दे ताकि मुसाफिर। मेरे अजीजो रहमान ने कहा है कि तुम चुप रहना, जवाब मैं दूंगा। और जवाब कैसे दिलवाया, अल्लाह तो आएगा नहीं बोलने के लिए, कहा यह उसकी मर्जी, बस गोद के बच्चे के अंदर उसने गोयाई पैदा कर दिया। और वो ज़ोर से ईसा बोले कि पूरे ज़माने में सुना हन्नी अब्दुल्लाह आतानी अल-किताब वजअलनी नबिया। ये रहमान ही है, अर रहमान, जब तुम्हारी इस्मत ख़तरे में आए तो दिल से कहो अर रहमान, जब तुम्हारा दुश्मन ज़्यादा हो जाए या तुम दुश्मनों में गिर जाओ तो दिल से कहो अर रहमान, रहमान है तुम्हारे साथ, रहमान है तुम्हारे साथ। बस मैं दाखिल हो गया हूँ मुसायब, अब थोड़ा सा मुसायब पढ़ूँगा, ज़्यादा वक्त इधर ले लिया है तो उधर बीच में घटा दूँगा, थोड़ा सा मुसायब पढ़ूँगा। अर रहमान, और ये बुखारी शरीफ की आखिरी हदीस है, मैं इसी से मुसायब में दाखिल हो गया, अब ये ज़रूरी है कि यहाँ पर इसको तमाम करूँ। ये बुखारी शरीफ की आखिरी हदीस है कि क़यामत के दिन जब हश्र का मैदान होगा, हज़रत अली मस्जिद से निकल रहे थे। अबू मुजलस रवायत करते हैं, ये बुखारी शरीफ की आखिरी हदीस है, आखिरी हदीस है बुखारी शरीफ की। पता नहीं रहमान की जब मर्जी पछोड़ दिया जाता है तो पूरी बुखारी शरीफ में जिनसे बचते रहे आखिर में उन्हीं का नाम लेना पड़ गया, आखिर में उन्हीं का नाम लेना पड़ गया। आखिरी हदीस है, अबू मुजलस कहते हैं कि अली मस्जिद से निकल रहे थे, उन्होंने एक सहाबी के कांधे पे हाथ मारा और कहा सनम अव्वलो मैं यजसू, वही लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, अव्वलो मैं यजसू बहिर रहमान, बहिर रहमान आ गया रहमान ना, सबसे पहले कयामत के दिन रहमान के सामने जो अपना दावा पेश करेगा सबसे पहले वो मैं रहूँगा, मैं अली रहूँगा। सबसे पहले क़यामत के दिन जो दावा पेश करेगा वो कोई और नहीं, मैं रहूँगा अली इब्ने अबी तालिब। तो जो अव्वल है वही तो वहाँ भी अव्वल में खड़ा रहेगा,
इसी तो कहते हैं जो यहाँ अव्वल है वहां भी अव्वल है ना। मैं अव्वल का लफ्ज इस्तेमाल कर लिया है ना। अव्वलो मैं यजसु बिर रहमान लिल खुसूर मिन यौमल कयामा लिल, किस चीज का दावा पैदा करूंगा, लिल खुसूमते, लिल खुसूमते, खुसूमत यानी मुझसे क्या क्या दुश्मनियाँ, एक ऐप बना है मेरे बच्चों, मेरे साथ हो जाओ मुसाब पढ़ूंगा, तुम्हें बहुत थका चुका मैं। एक ऐप है इस्लाम 360, इस्लाम 360 बड़ी काम का ऐप है ये, इसमें पूरे हदीसों को, कुरान को और उनके तफासीर को सबको इकट्ठा किया गया। लेकिन सुनेंगे आप ये क्या हम कहें इसको, रात ही हम इसको देख रहे थे तो अचानक से मेरी नज़र पड़ी, अरे ये क्या तमाशा हो गया भाई, ये हदीस, अब चूँकि हदीस बुखारी की आखिरी है तो अरबी में तो कोई डंडी नहीं मार सकते थे, तर्जुमे में मारा डंडी यह है कि हदीस अव्वलों मौलाना अव्वलों में यजसुबिर रहमान, सबसे पहले कयामत के दिन यौमल कयामा रहमान के हुजूर जो दावा पेश करेगा वो मैं रहूँगा अली बिन अबी तालिब, किस बात का दावा, तो लिल खुसूमत, खुसूमत का लफ्ज़ इस्लाम 360 पर लिल खुसूमा का तर्जुमा ही छोड़ दिया गया, उसके लिखा गया कि चार जानू बैठ कर, सबसे पहले बार भाई चार जानू का लफ्ज़ कहाँ आया इसमें, चार जानू का लफ्ज़ इसमें लफ्ज़ आया लिल खुसूमा, और खुसूमत के मानी अरबी लोगत में चार हैं, आप गूगल पर खुसूमा का लफ्ज़ टाइप करके या बोल कर उसकी मानी बनवा कर देखिएगा तो चार मानी हैं, कट हुज्जती करना पहली मानी, दूसरी मानी दुश्मनी करना, तीसरी मानी अदावत करना, चौथी मानी झगड़ा करना, नहीं गौर किया आपने, पहली मानी कट हुज्जती, दूसरी मानी अदावत, तीसरा मानी झगड़ा, चौथी मानी दुश्मनी। तो अगर अली कह रहे हैं कि मैं कयामत के दिन सबसे पहले दावा पेश करूंगा कि मुझसे क्या क्या खुसूमतें की गई, तो आप खुसूमत के माने कट हुज्जती, मेरे हक को मारने के लिए क्या क्या कट हुज्जती की गई, खुसूमा के माने दुश्मनी, मुझसे क्या क्या दुश्मनी की गई, अदावत मुझसे किस किस बात की अदावत निकाली गई, झगड़ा मुझसे किस किस बात का झगड़ा किया गया। कयामत के दिन अली दावा पेश करेंगे कि बादे रसूल मुझसे कैसी कैसी अदावतें निकाली गई, इस खुसूमा में बड़े बड़े बेनकाब हो रहे थे इसीलिए इसका तर्जुमा ही गायब कर दिया। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले तो कयामत में अली भी रहमान की पनाह में। तो मेरे अजीजो पनाह ले लो रहमान की, आप गम हुसैन मना रहे हैं और हुसैन के सदक़े में कभी फजाइल सुनते हैं कभी तफसीर कुरान सुनते हैं। मेरे अजीजो मेरे भाई ने कहा कि मैं जनाब ज़ैनब के सिलसिले से नौहा पढ़ने का इरादा रखता हूँ, ज़रा सा जनाब ज़ैनब के मुसाहिब पढ़िए। मैं सोच रहा था क्या मैं पढ़ूँ जनाब ज़ैनब का मुसाहिब, जिसका नाम ही मुसाहिब है, जिसका वजूद ही मुसाहिब है, अरे ज़ैनबी तो वो हैं जिसके सामने भाई का गला कुंद खंजर से लेता गया, ज़ैनबी तो वो हैं कि जिनकी नज़रों के सामने जिन्हें चक्की पीस पीस के पाला था अली अकबर का जनाजा लाया गया, ज़ैनबी तो वो हैं कि जिन्होंने अपने दो खूबसूरत लाल को सदका बनाकर हुसैन पर निछावर कर दिया और ऐसे निछावर किया कि फिर अपने दोनों लाल का नाम अपनी ज़ुबान पर नहीं लाई, अगर कोई लाता भी था तो कहती थी कि चुप रहो सदक़े का क्या तस्करा, वो तो सदका था जो मैंने हुसैन पर निछावर कर दिया, और जो चीज़ सदका कर दी जाती है फिर उसका नाम नहीं लिया जाता है। और वही वजह थी कि जब जिंदाने शाम में रिहाई का परवाना आया
और सबके सर वापस आने लगे तो जैनब ने बढ़कर अली अकबर का सर लिया। थोड़ी देर के बाद दो सर और आए और लाने वाला पुकार कर कहता है, इन सरों का वारिस कौन है? हर तरफ से नाटा मचा हुआ था, कोई बोलने वाला न था कि कौन है इन सरों का वारिस। जैनब भी खामोश थी तो वो दोबारा कहता, क्या इन सरों का कोई वारिस नहीं है? क्या इन सरों की माँ कोई, इन बच्चों की कोई माँ नहीं है? क्या इनका कोई बाप नहीं है? ये सुन रहा था कि जैनब ने तड़प कर कहा, कैसा नगा, उनकी माँ जैनब मौजूद है, लेकिन वो सदका है, अब मेरी गोद में अली अकबर है। अरे ये कैसे मुमकिन है कि मैं सदके को अली अकबर पर तरजीह दूं? मैंने अपनी गोद में अली अकबर के सर को रखा है। बस सुन ले दो जुमला, वो साहिब तमाम हो रहा है। रोजाना अब्दुल्लाह इब्ने जाफर रिहाई के बाद जब बीबियां मदीने आ गईं तो रोज़ाना अब्दुल्लाह इब्ने जाफर चौथे इमाम की खिदमत में आते और आकर खामोशी के साथ बैठ रहते। ऐसा लगता कि जैसे वो कुछ कहना चाहते हों। रोज़ाना आते थे मगर बैठे बैठे उठकर चले जाते थे, कुछ कह नहीं पाते थे। एक दिन जब आए अब्दुल्लाह इब्ने जाफर चौथे इमाम की खिदमत में, बड़ी देर बैठे रहे। उसके बाद बड़ी हिम्मत करके चौथे इमाम आबिद बीमार से कहते हैं, ऐ इमाम वक्त सैयद सज्जाद, मैं रोज़ आता हूँ एक बात कहने के लिए, मगर फिर हिम्मत नहीं, जब जवाब दे जाती है हिम्मत नहीं होती, इसलिए चुपचाप चला जाता। आज मैं बड़ा हिम्मत करके आया हूँ, आज मैं कहूँगा, ऐ आबिद बीमार, मैं रोज़ आता हूँ और बड़ी तमन्ना लेकर आता हूँ कि ज़ैनब उलिया मुकाम के चेहरे पर एक नज़र पड़ जाए, मगर महीनों गुजर गए, एक दीदार तो क्या झलक भी नहीं पड़ती। ए सैयद सज्जाद बेटा, अगर मुमकिन हो तो मेरा पैगाम पहुँचाना ज़ैनब से कि घर में बड़ा सन्नाटा है, अगर थोड़ी देर के लिए सही अपने घर आ जाती तो मेरे घर की भी रौनक बहाल हो जाती। अरबाब अज़ा सैयद सज्जाद हाथ जोड़े हुए जनाब ज़ैनब के पास आए। फूफी अम्मा, अब्दुल्लाह इब्न जाफर रोज़ आते हैं मगर हिम्मत नहीं हो पाती थी, आज बड़ी हिम्मत करके कहा है कि घरों में बड़ा सन्नाटा है, अब तन्हाई से वहशत आने लगी है, कहिए कि थोड़ी देर के लिए शहजादी अपने घर में आ जाए ताकि रौनक दोबारा बहाल हो जाए। ए बेटा, जाके अब्दुल्ला से कह देना कि कल मैं अपने घर आऊँगी। अरबाब अज़ा चौथे इमाम ने पैगाम दिया, अब्दुल्ला तुम्हारी बात मान ली गई, बीबी कल घर जाएंगी सुबह सवेरे। आज खिलाफ मामूल अब्दुल्ला इब्ने जाफर सुबह की नमाज से बहुत पहले उठ गए, चूँकि आज ज़ैनब आने वाली थी ना, बड़े दिन की जुदाई के बाद आज ज़ैनब से मिलने वाले थे, अब्दुल्ला बहुत पहले उठ गए, जल्दी जल्दी मस्जिद नबवी कि नमाज पढ़कर फारिग हो जाऊं और फिर आकर घर में इंतजाम करूं, और शहजादी आने वाली है। जब मस्जिद नबी से लौट कर आए तो क्या देखा कि एक ज़ईफ़ा घर में झाड़ू दे रही है, झाड़ू दे रही है। अब्दुल्लाह इब्ने जाफर कहते हैं कि क्या तुमने बदसुगनी मचाई है, तुम्हें नहीं पता आज मेरी शहजादी आने वाली है, हट जाओ रास्ता छोड़ दो। यह सुनना था उस बीवी ने अपने सर को उठाया, ए अब्दुल्ला, अरे अब तुमने भी पहचानना छोड़ दिया, अब जो आवाज सुनी अब्दुल्ला ने सर पीटा, ए बीवी, अरे आप ज़ैनब है, ये क्या हो गया, आपके बाल सफ़ेद हो गए, आपकी कमर खमीदा हो गई, ए अब्दुल्ला, जिसका भरा घर लुट गया, जिसकी 18 साल कमाई लुट गई, जिसका भाई जिबा हो गया, उसके बाल सफ़ेद।